भैया ये रियलमी क्या कुछ नहीं बनाता है। हम वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे थे जो कि सस्ते में अच्छा हो और हमें 7.5 kg का 8,500 रुपए में मिल गया। रियलमी का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। ब्लैक कलर मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया और ये इतना कॉम्पैक्ट है कि लगता नहीं कि 7.5 kg का है और इसका स्पिन का जो स्पीड है वो भी 1400 RPM है। इवन स्विचेस की क्वालिटी और मशीन की बिल्ड क्वालिटी मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया है और ये भाई वॉश भी बहुत ही अच्छे से करता है। 35 मिनट्स तक आपको इसमें वॉश टाइम दिया गया जिसमें सोकिंग भी मौजूद है। बस कुछ छोटी मोटी चीजें मुझे पसंद